हेलो सत श्री नमस्ते आदाब, वेलकम टू द चैनल। और आज की वीडियो में मैं करने जा रहा हूँ इस छोटे से कैमरे की अनबॉक्सिंग। ये नया एडिशन है हमारे व्लॉगिंग सेटअप में, तो इससे हम बनाया करेंगे वीडियो जब भी बाहर होंगे। ये बनाती है 4K वीडियो 60 फ्रेम पर सेकंड के। 60 फ्रेम पर सेकंड को थोड़ा स्लो कर सकते हैं, अगर हाफ स्लो करें तो हाफ स्लो मोशन मिलता है 30 फ्रेम्स पे। तो मैं बहुत एक्साइटेड हूँ इसके लिए। तो अब देखते हैं ये कैसी क्वालिटी इस चैनल की लेके आती है। सो अभी करते हैं इसको अनबॉक्सिंग। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो। आगे बहुत सारा कंटेंट आने वाला है, इससे बहुत सारा कंटेंट आने वाला है। तो ये क्या है? ये है चार्जिंग केबल, ये है USB टाइप C का, और ये है आईफोन का कनेक्टर, और ये है USB टाइप C से चार्ज होती है ये हाथ में एंड और ये हाथ में बांधने के लिए। और ये रही osmo पॉकेट। और ये रहा मोमेंट ऑफ ट्रुथ। ये इतनी छोटी है, इसको ऐसे व्लॉगिंग करेंगे इससे, और मुझे लगता है कि बहुत ही हैंडी रहेगी ये। ये गिम्बल को रोकने के लिए लगाया हुआ उन्होंने, और ये स्क्रीन प्रोटेक्टर बताते हैं हम। और ये इसकी स्क्रीन है, स्क्रीन आगे से आया करेगी। और इसको हम लगाते हैं USB टाइप C। आईफोन रखते हैं संभाल के। तो ये USB टाइप C वाला कनेक्टर ऐसे लग जाएगा। और यहाँ पे हम डालेंगे कार्ड। इसको करते हैं ऑन पहले। तो यहाँ पे लिखा आ रहा है डिवाइस नॉट एक्टिवेटेड। तो डिवाइस को एक्टिवेट करना पड़ेगा DJ osmo मीमो ऐप से। तो हम वो करते हैं, ऐप डाउनलोड मैंने की हुई है। तो इसको करते हैं कनेक्ट। ये हो गया कनेक्ट। तो मैं अब आपको दिखाता हूँ एक छोटा सा नमूना इसका। अपने फेस पे मैंने अभी क्लिक करना है ऐसे, और ये हो गया फेस डिटेक्शन चालू। तो अब बनाते हैं इससे वीडियो। तो अब मैं जहाँ पे भी फेस लेके जा रहा हूँ, आप देखो गिम्बल उधर ही जाएगी। तो अब इस पे फेस ट्रैक लगा हुआ है, ये गिम्बल की वीडियो है। तो अब मैं जहाँ पे भी गिम्बल को घुमा लूँ, चाहे ये मेरे फेस पे ही फोकस रखेगी। तो मेरे फेस पे ही आ रही है बार बार, मैं कोई इससे छेड़छाड़ नहीं कर रहा। और अगर आपको मैं ऐसे दिखाऊं तो Yeah, but then this so they can move by itself. Yeah, it's moving, see? No, it's not moving. See? It's not moving. It's only watching you, see the look.
Look, it's turning towards you. I don't think so, Dada. I think so. Hurry. Now it's very fun. Now it's not making vlogging. See, it's gonna be on you. हाय सत श्री अकाल नमस्ते आदाब सबको, क्या हाल चाल है आप सबका। तो आज अदीप जा रहा है अपने एक फ्रेंड की बर्थडे पार्टी पे जो होती है प्ले सेंटर में, और वहाँ जाके देखते हैं और ओस्मो पॉकेट को अपनी को चेक करते हैं। इससे वीडियो कैसे आती है आप सब बताना। थोड़े स्लो मोशन शॉट, थोड़े ट्रैवल शॉट्स। तो आई विल सी यू देयर। Scary place. Are you ready, Abhi? That's a GoPro now. Yeah, this is a GoPro. That's that thing. That's osmo. That's osmo. How do you record? With the record button. What? Yeah. It's osmo. It's Osmo. Yeah, see? Sasha knows. Okay. You also have a GoPro. I'm gonna smash all kids with the cake. कोई नहीं खाना। अदीब, open your mouth. You almost bit me. You almost bit me. Thank you very much for watching this video and please subscribe the channel if you haven't already. और वीडियो को लाइक कर दो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो। और बहुत सारा कंटेंट आने वाला है, बहुत बड़ी ट्रिप आने वाली है, सो प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल और बेल वाला आइकन जरूर दबा लीजिएगा। तो मिलते हैं आपको अगली वीडियो में। थैंक यू वेरी मच।